So let us discuss the graphical representation of rate of reaction in terms of reactant and in terms of product. Look at it. In terms of reactant, you got quite what I have told. In terms of reactant, the reactant concentration gradually decreases. The reactant concentration gradually decreases. Look at it. Here concentration of reactant, concentration decreases. So between x1 and x2, which is greater? X1 is greater than x2 because concentration decreases. Here the concentration, reactant concentration gradually decreases. X1 greater than x2. X1 greater than x2. Concentration of reactant, here concentration of reactant decreases. But in terms of product, look at here concentration of product increases with the passage of time. So with the passage time modulus, product concentration goruchi, time modulus, reactant concentration kamuchi. So time modulus, reactant concentration kamuchi, time modulus, product concentration goruchi. So at x1 and x2 vitre, at x1, x1 x2 vitre, pura pura x2 is greater than x1, x2 is greater than x1, so x2 greater than x1. So bartaman is average rate change in concentration by change in time, change in concentration by change in time. So r average equal to minus del a by del t minus a kete a2 del a kete a2 minus a1 etala a1 एटा a2 हमें जान के डेल है कते a2 माइनस a1 डेल है इक्वल टू a2 माइनस a1 सो माइनस x2 माइनस x1 माइनस x2 माइनस x1 क्लियर x2 माइनस x1 व्हिच इज बिगर x1 इज x1 का बड़ा x2 था x1 इज बिगर देन x2 x1 का बड़ा का था x2 था तो माइनस है माइनस इनटू माइनस प्लस सो ओवरऑल इट विल बी प्लस सो r एवरेज इन टर्म्स ऑफ रिएक्टेंट या प्लस ऑफ सी बटन ये देखो r एवरेज इक्वल टू प्लस डेल v बाय डेल t डेल v बाय डेल t डेल v लगाते हैं सो डेल v इक्वल टू B2 minus B1. Del V equal to B2 minus B1. So R is equal to plus Del V by Del T. Del V by Del T. So plus X2 minus X1. X2 minus X1 by T2 minus T1. X2 the x2 x1 with the kuda bada x2 bada x2 x2 bada achi x1 bada it is because time badila lako product concentration product badu so the x1 it is x2 greater than x1 it is x1 greater than x2 so what time time badila lako time badila lako concentration of product kamuchi baduchi time badila lako concentration of reactant kamuchi here concentration decreases here concentration increases so time badhela varaku product concentration of product increases time badhela varaku concentration of reactant decreases so del a equal to a2 minus a1 del b equal to b2 minus b1 so r is equal to plus del b by del t plus x2 minus x1 by t2 minus T1. जब तो x2 का पड़ा x1 था तो चलो ये अपना पॉजिटिव पॉजिटिव में पॉजिटिव पॉजिटिव सो रेट ऑफ r एवरेज पॉजिटिव वर्तमान ये जो एवरेज रेट का इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्ट पॉजिटिव इन टर्म्स ऑफ रिएक्टर आल्सो पॉजिटिव सो व्हाट वी कैन कंक्लूड दैट ओवरऑल द रेट ऑफ रिएक्शन इज ऑलवेज पॉजिटिव ओवरऑल द रेट ऑफ रिएक्शन इज ओवरऑल द रेट ऑफ रिएक्शन इज ऑलवेज पॉजिटिव सो एटा तुमे कंक्लूड करि परबा एति देखि हैला डेल्टा जानि छ डेल्टा ए भी जानि छ एटा किस लेखा दरकार नै एति
वीडियो को पॉज कर लिखे हैला ता तले गोटे लाइन लिखबो की नोट्स ओवरली लिख दो छी आगे दि लेक्चर ता तले लिखबो की पॉइंट्स वन की पॉइंट्स वन की पॉइंट्स व्हाट वी विल राइट की नोट्स और की पॉइंट्स की नोट्स और की पॉइंट्स की नोट्स और की पॉइंट्स ओवरली दी रेट ऑफ ओवरली रेट ऑफ रिएक्शन is always positive whether it take in terms of reactant or in terms of product overall the rate of reaction is always positive whether you take in terms of reactant or in terms of product clear So overall the rate of reaction is always positive whether you take in terms of reactor or in terms of product. So this is all about average rate. So simply we can conclude average rate R average equal to change in concentration by change in time. Very simple, change in concentration by change in time. Clear? Change in concentration by change in time. That is average rate. That is average rate. What are the change in concentration? डेल एक्स बाय डेल टी ए जटा कोन चेंज इन कंसंट्रेशन एटा ला चेंज इन टाइम चेंज इन कंसंट्रेशन डिवाइड बाय चेंज इन कंसंट्रेशन डिवाइड बाय चेंज इन टाइम क्लियर चेंज इन कंसंट्रेशन बाय चेंज इन टाइम नेक्स्ट वी विल डिस्कस इंस्टेंटेनियस रिएक्शन सो दिस इज ऑल अबाउट एवरेज रेट नेक्स्ट है इंस्टेंटेनियस रेट इंस्टेंट Instantaneous rate R instant खाली INT भी लिखो INST भी लिखो यदि R instant एलिटी लिख पड़ी हो किंबा और R instant clear so what is instantaneous rate इंस्टेंटेनियस रेट आगे बुझो इंस्टेंटेनियस माने कौन पार्टिकुलर पर सपोज मु एडी के आई छी आई विल मूव हियर एबला चालबी गुटी पॉइंट सपोज जते बेले ए टू मूव करू छी ए पॉइंट पर रही गेल ठीक धीरे धीरे ए पार्टिकुलर पॉइंट रे मोर केते स्पीड तुमे ए टू कॉलेज रु सपोज हॉस्टल जाउ छ हॉस्टल जीवा भीतर रास्ता रे कोटे गाड़ी आसी गेल रास्ता रे तुमे सेठी धीरे टिके हे जाबो सेई जो पार्टिकुलर पॉइंट रे तुमे रही गेल किमा वेरी स्लोली मूव करलो सेम पॉइंट रे तुम्हारे कितने स्पीड सेम हो जाए रिएक्शन कंसंट्रेशन डिक्रीजेस एट अ पर्टिकुलर पॉइंट वी हैव टू कैलकुलेट द रेट ऑफ दैट रिएक्शन दैट इज इंस्टेंटेनियस रेट क्लियर रास्ता रे सपोज ए टू तुम्हें मूव करछो ए बेला मूव करछो गोटे जगह रहि सेई रही जीवा कि मा धीरे धीरे चल लो जदी किछि जगह एनी ऑब्स्टेकल क्रिएट हला सेई जो पॉइंट रे तुम मापियो सो इंस्टेंटेनियस रेट डा मापा जीवो एक पार्टिकुलर पॉइंट जो पॉइंट तुम रही गल कि जो पॉइंट बहुत धीरे चल लो गोटे स्पीड दौड़ गोटे पॉइंट धीरे हो से जो पॉइंट रही गल से पॉइंट मापा जी दैट इज इंस्टेंटेनियस रेट और इंस्टेंटेनियस स्पीड ये पड़ी जाए फिजिक्स इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जाए इनिशियल सो इंस्टेंटेनियस रेट इट इज डिफाइंड एज दी It is defined as the
it is defined as the rate of change of concentration. It is defined as the rate of change of concentration of any one of the reactant or product species at a particular instant of time. It is defined as the rate of change of concentration of any one of the reactant or product species at a particular instant of time. Particular point. But the decrease of the booty point, that is instantaneous. जो तथा टे देख एक्सप्लेन कर दूसरी पाइबर बुझ ना खाली डेफिनेशन देखे डेफिनेशन ही पचार प्लस टू लगे खाली डेफिनेशन पचार देख जदि तुम्हें चाहो डिटेल एक्सप्लेनेशन टे दूसरी ओनली अदरवाइज दिस डेफिनेशन रेट ऑफ चेंज ऑफ कंसंट्रेशन ऑफ एनी वन ऑफ द रिएक्टर कंसंट्रेशन चेंज होगा गोटे पर्टिकुलर पॉइंट दैट इज इंस्टेंटेनियस सपोज देख कंसंट्रेशन कमुचे सपोज दिस पॉइंट कंसंट्रेशन डिक्रीजेस मेजर दि कंसंट्रेशन पॉइंट पॉइंट मार्क कले टाइम एक्सिस सपोज कंसंट्रेशन 5 मिनट्स 10 मिनट्स 20 मिनट्स 30 मिनट्स 40 मिनट्स एटसेट्रा दिया बी ए जो पॉइंट है बी सपोज दिस पॉइंट इज बी बतन ए पॉइंट सपोज ओ पॉइंट 01 पॉइंट 02 पॉइंट 03 पॉइंट 04 ए पॉइंट सपोज पॉइंट 05 पॉइंट 06 देखो मुझे कौन कहे बर्तमान ये कहली इनस्टेंटेनियस मैंने गोटे पर्टिकुलर पॉइंट में मापा इनस्टेंटेनियस मीन आम पर्टिकुलर पॉइंट में मेजर कर पर्टिकुलर पॉइंट में मेजर कर ये कंसंट्रेशन डिक्रीज कर हियर कंसंट्रेशन डिक्रीजेस हियर कंसंट्रेशन डिक्रीजेस वी हैव टू मेजर द कंसंट्रेशन एट अ पर्टिकुलर पॉइंट एट दिस पॉइंट लुक एट एक ऊपर एक पॉइंट सो वी हैव टू ड्रॉ द ए पॉइंट पर कौन करबा एक ऊपर टैंजेंट प्लेन दवा ए एक्सिस को एक पर टैंजेंट प्लेन दवा ए एक्सिस मतलब ए की এটা টানজেন্ট প্ল্যান দিলে বটন আর স্লোপটা ম্যাথমেটিক্যাল এটা ম্যাথমেটিক্যাল এপ্লিকেশন এডি যদি তুমি না পাইলো তাহলে এপ্লিকেশন না লিখো ম্যাথমেটিক্যাল এপ্লিকেশন দেখো কই দিছি স্লোপ অফ দি টানজেন্ট স্লোপ অফ দি টানজেন্ট ইকুয়াল টু tan থিটা হুইচ ইজ ইকুয়াল টু পার tan tan থিটা কর পার P by B perpendicular by this OA by OB. OA का कितना है इसलिए कब? OA 0.05 divided by OB 40 minutes. 40 minutes. So सही जगह वो instantaneous rate of reaction at 20 minutes. Instantaneous. Instantaneous
रेट ऑफ रिएक्शन एट 20 मिनट इक्वल टू 0.05 40 × 60। इधर आसपास बोला मोल्स पर लीटर, इधर मोल्स पर लीटर में नीचे, इधर मोल्स पर लीटर का डाल। वो ये रहा, ये कंसंट्रेशन का आपने नीचे किया, मोल्स पर लीटर में, मोल्स पर लीटर, इधर 0.05 0.01, इधर मोल्स पर, मोल्स पर लीटर, इधर टाइम वाला मिनट। सुला स्लोप ऑफ द टैंजेंट इज द स्लोप ऑफ द टैंजेंट ना कौन OA by OB tan theta equal to OA by OB tan theta equal to OA by OB OA का तो अच्छी पट पता क्या पॉइंट में 0.05 OB का क्या है 40 OB का क्या है 40 OB डाला 40 40 into 60 कर मिनट ऑफ सेकंड कर दो 60 हो जितनी असल दैट इज द इंस्टेंटेनियस रिएक्शन आ यूनिट आ 2.02 × 10⁵ मोल मीटर इनवर्स सेकंड दिस इज द इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन एट 20 मिनट द बाय 20 मिनट এটা এই ফাস্ট কোন কইবো এটা কনসেন্ট্রেশন ডিক্রিজ করছি এটা দ্য ফাস্ট কনসেন্ট্রেশন এটা হিয়ার কনসেন্ট্রেশন ডিক্রিজ করছি এই পয়েন্টটা আমরা আপনা কো পয়েন্ট আপনা এই পার্টিকুলার পয়েন্টটা সাপোজ পি পয়েন্ট এই পয়েন্টটা হয়ে গেল পি এই পয়েন্টটা রাখবো এই পয়েন্টটা যখন রাখবো সেটা কল করবে একটা ট্যাঞ্জেন্ট টান দেবা এপর অ্যাক্সিস কো এপর অ্যাক্সিস কো এ কট কল এপর অ্যাক্সিস রে গুটে কনসেন্ট্রেশন অ্যাক্সিস রে এপর অ্যাক্সিস রে গুটে কট এটা হলো টাইম এটা হলো কনসেন্ট্রেশন তাহলে स्लोप ऑफ द टैंजेंट कौन है tan थीटा इक्वल टू ओए बाय ओबी ओए का लगता है देखो ओ ए ने कट कर दी थी ए का कंसंट्रेशन कितना है 0.05 एक 0.05 और बी का कंसंट्रेशन बी का वैल्यू कितना है टाइम 40 मिनट्स 40 सो इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन एट 20 मिनट इधर 20 मिनट में हमें करना है इधर 20 मिनट एकाल ओबी का वैल्यू 40 मिनट एबी 40 रिकॉर्ड कर छी एटा ए का रिकॉर्ड कर छी 0.05 किंतु एही जो पॉइंट रे हम बात छै तार इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन एट 20 मिनट्स हमें 40 मिनट रे ओरिजिनली बात छै 40 मिनट कते आछि 0.05 बाय 40 इनटू 60 60 टाइम पर ले ओ टाइम का मिनट तक सेकंड में कन्वर्ट कर दिस इज द इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन एट 40 क्लियर वर्तमान एही जो इंस्टेंटेनियस आर इंस्टेंट को देख परबो आर इंस्टेंट इक्वल टू लिमिट डेल टी टेंड्स टू 0 डेल एक्स बाय डेल टी इक्वल टू डी एक्स बाय डी टी देखो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन डेल एक्स बाय डेल टी एंड डी एक्स बाय डी टी एटा लिमिट पर पड़ जइबो एटा ला लार्ज चेंज इन कंसंट्रेशन बाय लार्ज चेंज इन टाइम बट एटा का वेरी स्मॉल चेंज इन इज अ डी एक्स बाय डी टी व्हाट इंडिकेट दैट इज इंस्टेंटेनियस रेट इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन ने को इंडिकेट करबो डी एक्स बाय डी टी मोस्ट ऑफ टाइम इट को कैंसिल करा होची डी एक्स डी टी ला वेरी स्मॉल चेंज इन कंसंट्रेशन डिवाइड बाय वेरी स्मॉल चेंज इन टाइम वेरी स्मॉल चेंज इन कंसंट्रेशन डिवाइड बाय वेरी स्मॉल चेंज इन टाइम दैट इज dx बाय सो आर इंस्टेंट इक्वल टू dx बाय dt dx by dt that indicate instantaneous rate so jodi eta kichhi no paribo tumhe ei definition ta likho it is defined on the rate of change of percentage of any one of the reactant or product species and a particular instant of time eti likhibo aba eta ko bujhe pai kori jo mane bujhe pai original chau to what is the instantaneous rate ta eta la original expression to ei dx del x by del t del x by del t la large change in concentration divided by large change in time but dx by dt वेरी स्मॉल चेंज इन कंसंट्रेशन जेहेतु तुम पर्टिकुलर पॉइंट रे जाउ तो गुटे स्पीड गुटे पॉइंट रे
मापिबा त म केते छ वेरी स्मॉल चेंज इन कंसंट्रेशन डिवाइड बाय वेरी स्मॉल चेंज इन टाइम क्लियर सो इंस्टेंटेनियस रेट में इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो जो वेलोसिटी हम पर्टिकुलर पॉइंट रे मापा जो धर रास्ता रे छ एडो एडो चली जाउ छ एक पॉइंट रे रहिबो कि धीरे रहिबो सेही पॉइंट रे हम मापिबो इंस्टेंटेनियस रेट और इंस्टेंटेनियस स्पीड और वेलोसिटी त म एही पर्टिकुलर पॉइंट रे जो कम हो छ एही पॉइंट रे मापबो एकला ग्राफ निकालि बुझि सो जदि तुमे किछ न पालिबे खाली डेफिनेशन लिखि एटा हला नेक्स्ट एटा ला क्लियर एक्सप्लेनेशन ता का इंस्टेंटेनियस रेट नेक्स्ट आ गोटे मैथमेटिक्स दउ छी जेटा प्रॉब्लम गोटे करिबा देखो गोटे हाइपोथेटिकल रिएक्शन गले एटा तो नहीं थी लागू सी सी डी टी पता है रेट ऑफ रिएक्शन के थे माइनस वन बाय ए डी ए बाय डी टी व्हिच इज इक्वल टू माइनस वन बाय बी डीबी बाय डीटी व्हिच इज इक्वल टू प्लस वन बाय सी डीसी बाय डीटी व्हिच इज इक्वल टू प्लस डीडी बाय नेक्स्ट देखो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस और डीकंपोजिशन ऑफ एटा को मन रखो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस और रेट ऑफ डिसअपीयरेंस और डीकंपोजिशन ऑफ ए इक्वल टू माइनस डी ए बाय डी ए जब तो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए मान दो तब तो ये जो कोफिशिएंट ट्रांसफर हो जाए कौन रहेगा माइनस डी ए बाय डी माइनस डी ए बाय डी टी व्हिच इज इक्वल टू एना में लिखते हैं स्मॉल ए इनटू रेट ऑफ Then rate of these appearance or decomposition of B equal to minus B B by dt is equal to small b into rate of dx. Next, rate of appearance or formation of देखो एटा के भूल अछि एटा नोट्स रे के भूल अछि डिस अपीयरेंस रे डिस अपीयरेंस रे लिखि अपीयरेंस रे डिस अपीयरेंस लिखाइ छी तो रेट ऑफ अपीयरेंस और फॉर्मेशन ऑफ सी रेट ऑफ अपीयरेंस और फॉर्मेशन ऑफ सी इज योर प्लस dc by dt which is equal to c into rate of reaction next
रेट ऑफ अपीयरेंस और परमिशन ऑफ बी इक्वल टू प्लस डी डी बाय डी टी इज इक्वल टू स्मॉल डी इंटू रेट ऑफ तो दिस इज ऑल अबाउट द रेट ऑफ रिएक्शन लिखिबार फार्मूला टा कहि धर से पचारे रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ डीकंपोजिशन ऑफ ए दैट इज माइनस डीए बाय डी एटी कोएफिशिएंट होइबो नाय रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ और डीकंपोजिशन ऑफ बी माइनस डीबी बाय डीटी रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सी प्लस डीसी बाय डीटी रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बी प्लस डीडी बाय डीटी सो दिस इज द फार्मूला सो फर्स्ट राइट दैट नेक्स्ट we will solve a problem next I will solve a problem in the classes so write this error on video post kari lakhiwa next sala Next time giving a problem. Calculate the rate of disappearance. Calculate the rate of disappearance of A. Calculate the rate of disappearance of A in the following equation. In the following calculate the rate of disappearance of A. Calculate the rate of disappearance of A in the following reaction. Reaction का अर्थ है 2A plus B. 2A plus B gives rise to 3C. Calculate the rate of disappearance of A in the following reaction. 2A plus B gives rise to 3C. Given that given that the rate of appearance given that the rate of appearance given that the rate of appearance of C at time t given that the rate of appearance of C at time t is 1.3 × 10⁻⁴ होते −4 more little inverse देखो क्वेश्चन ऑफ फर्स्ट रीड द क्वेश्चन वी विल Calculate the rate of disappearance. Calculate the rate of disappearance of A in the following case. We have to calculate the rate of disappearance of car. Aeroplane. Given the rate of appearance of C, rate of appearance of car is C of A. At time t is 1.3 × 10⁻⁴ mole liter inverse second inverse. But when the third A mole question they give, calculate the rate of disappearance for appearance. A mole question there. First, you have to do what? You have to do.
फास्ट में से रिएक्शन का रेट ऑफ रिएक्शन लिख दो, रेट ऑफ रिएक्शन लिख दो, रेट ऑफ रिएक्शन लिख दो, रेट ऑफ रिएक्शन कितने आसो माइनस 1/2 dA by dt which is equal to minus dB by dt which is equal to plus 1/3 dC by rate of reaction equal to minus dA by dt minus 1/2 dA by dt minus dC dB by dt reactant side का minus product side का plus इटा तो formula पाया था बता एक question इटा ऐसे लेती था वो तापर कौन पड़ेगा देखा मैंने वो जितने tick परीक्षा में लिए हुए हैं तुम्हारे जानिए अपने हम बोलते calculate the rate of disappearance उनका मांगी थी rate of disappearance of a इटा वो tick बोले था given इटा मांगी थी देखिए उनका given the rate of appearance of c इटा वो tick बोले जोड़ा मांगी थी जोड़ा दे थी से दिन आपको tick बोले ताको तापर इक्वेट करो तभी माइनस हाफ डीए बाय डीटी व्हिच इज इक्वल टू प्लस 1/3 डीसी बाय के क्लियर नेक्स्ट हमें जानी छे रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ एयर फॉर्मूला का रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ एयर माइनस dA by dt coefficient रही हो रही so coefficient है रिकॉर्ड है बट 2/3 into plus dC by ए जो minus dA by dt ना कौन rate of disappearance of A ए minus dA by dt कौन rate of disappearance of A ए जो plus dC by dt rate of appearance of formation of C plus dc by dt that indicates rate of plus dc by dt that indicates rate of formation of c batane dikho ke chalo 2/3 dc by dt ko dei ji 1.3 into 10 to the power minus 4 eta poke dile ja asbo sathi hala eta kete asi 8.66 8.66 into 10 to the power minus 5 mole liter inverse second inverse ए जो माइनस थ्री बाई डी का रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए सो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए कहते हैं असल रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए रेट ऑफ डिस rate of disappearance of A rate of disappearance of A equal to 2/3 into -4 8.66 इन प्रेंडर माइनस 5 मोल लीटर नंबर तब ये मैंने क्वेश्चन में फास्ट कौन करेगा फास्ट रेट ऑफ रिएक्शन में लिख दबो जो उठा डाटा दे दबो जो उठा मांगी दबो तब ठीक बोले दबो जो उठा डाटा दे दबो तब ठीक बोले तब अपने साथ कुछ इक्वेट कर दो आओ आप तुरंत समझो तो ये भी क्या है क्या मशीन का भाई दे दी कौन रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए दे दी मैं मांगी थी रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए मांगी थी दे दी कौन रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सी सेम जितना कोई इक्वेट कर दो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए का कहते माइनस डी बाय डी यदि को विषय ना रही नहीं सो को विषय ने 2/3 अपने गला बिकॉज 2/3 अपने गला इनटू ए जो डीसी बाय प्लस डीसी बाय डीटी डाला रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सी रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सी सो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए इक्वल टू 2/3 इनटू सी कटो लेना आसी ना क्लियर गत क्लास रे मु तीनोटी क्वेश्चन देइथिली रेट ऑफ रिएक्शन लिखबा पाई तार आंसर परिचय कि ना जदी करिनो म आंसर लिखि दिउ छी क्वेश्चन में लिखि दिउ छी आंसर में लिखि दिउ छी
क्वेश्चन का लिखित रूप में भाव जी तो लिखित को समझते राइट डाउन दी राइट दी रेट एक्सप्रेशन ऑफ दी फॉलोइंग टेक्स्ट क्वेश्चन का चला राइट दी रेट एक्सप्रेशन ऑफ द फॉलोइंग रिएक्शन एच टू प्लस आई टू टू एच आई सेकेंड मीट कौन थिला टू टू एन टू ऑफ फाइव टू एन टू ओ फाइव टू एन टू ओ फाइव फोर एन ओ टू फोर एन ओ टू प्लस ओ टू थर्ड मीट थिला टू एन ओ टू 2NO2 एडा दउतला 2NO 2NO लगाय सब लिखु छी चेक कर जदी लिखि दी छौ गली क्वेश्चन कर पर छौ माने वेरी गुड जवाब ना करछ चेक कर फास्ट रेट ऑफ रिएक्शन इक्वल टू माइनस डी एच टू वाई डी टी विच इज इक्वल टू माइनस डी आई टू वाई डी टी विच इज इक्वल टू प्लस वन बाय टू डी माइनस हाफ डी जो मैंने वेरी गुड जो मैंने न कर पार्छ
राइट लिखिए आंसर। नेक्स्ट वी विल डिस्कस व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ रेट ऑफ फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट ऑफ रेट्स। क्लियर? सो दिस इज द प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम नंबर 2। एटा को नहीं दे दिले गत क्लास एको आंसर कर प्रॉब्लम 2 आंसर। नेक्स्ट थर्ड वी थर्ड नहीं नेक्स्ट क्लास फैक्टर वी विल डिस्कस फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट ऑफ रेट्स। वी विल डिस्कस फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट ऑफ रिएक्शन। नेक्स्ट वी विल डिस्कस द फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट ऑफ रिएक्शन। जो माने जानिना पड़ जो वीडियो को दुई थर लेखा आउ थरे थरे स्लो करके देखे हैला। दोज हु डू नॉट अंडरस्टैंड से आउ थरे चेक करो तापर नहले हमें डाउट क्लियरिंग क्लास। नेक्स्ट फैक्टर्स फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट ऑफ फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट ऑफ फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट ऑफ रिएक्शन ला को फैक्टर रेट ऑफ रिएक्शन को अफेक्ट करछि माने रेट ना बढ़ि जाउछि कि ना कमी जाउछि। रेट रेट तो कोन रूप होइ छले रेट ला स्पीड ऑफ रिएक्शन और वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन केते स्पीड रे रिएक्टेंट कंज्यूमे प्रोडक्ट होउछि कि ना केते स्पीड रे प्रोडक्ट का फॉर्म होउछि। चेंज इन कंसंट्रेशन बाय चेंज इन टाइम ऑफ चेंज इन कंसंट्रेशन बाय चेंज इन टाइम वर्तमान से कहला रेट ऑफ रिएक्शन को फैक्टर गुड़ा रेट ऑफ रिएक्शन को व्हाट आर द फैक्टर्स व्हिच अफेक्ट द रेट ऑफ रिएक्शन। को फैक्टर रेट ऑफ रिएक्शन को अफेक्ट करूची अफेक्ट करछ माने रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़े दउची किबा रेट ऑफ रिएक्शन को कमी दउची व्हेदर दैट इंक्रीजेस द रेट ऑफ रिएक्शन और डिक्रीजेस द रेट ऑफ रिएक्शन। सो व्हाट आर द फैक्टर्स व्हिच अफेक्ट द रेट ऑफ रिएक्शन। सो व्हिच फैक्टर्स अफेक्ट द रेट ऑफ रिएक्शन दैट मींस it increases the rate of reaction or decreases the rate of reaction. Rate of reaction ko se badhe dauchi kimba rate of reaction ko kame dauchi ame discuss kariba one one factor very important na ek marke question ni pachauchi tin marke question ni pachauchi ek marke jodi pachala khali factor oda likhi dala put oda heading jab tin marke pachala detail explain kariba otherwise you will not get the clear. So this is a two type question. First is what are the factors फैक्टर डिटेल एक्सप्लेन साढ़े तीन मार्क क्वेश्चन पर्यटन भी आज। सो फास्ट इज नेचर फास्ट फैक्टर ला नेचर ऑफ रिएक्टेड। नेचर ऑफ रिएक्टेड सपोज दुईटा टू स्टूडेंट्स अच्छा दुईटा स्टूडेंट को दौड़ा कहला समस्त सका खाद्य सेम खाद्य दिगला खाद्य दिगला दौड़ा कहला टू स्टूडेंट्स रन दुई जन दौड़े किए फास्ट हम किए सेकेंड हम दुईटा तो अफसर दुईटा पिला कौन किए फास्ट हम कि सेकेंड हम से कही हम जी दौड़े फास्ट ला तार रेट ऑफ रिएक्शन अधिका जे कमीगला तार रेट ऑफ रिएक्शन कम सेम वाले रिएक्शन करा जीवो सिमिलर कंडीशन ले दुईटा रिएक्टेंट दिया जीवो कार रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जीवो कार रेट ऑफ रिएक्शन कम जीवो। सो दैट इज ड्यू टू हिज नेचर दैट इज ड्यू टू हिज नेचर। देखो रिएक्शन हम कर छी एलो गैस प्लस आपो टू गैस एटा रूम टेंपरेचर रे दिया रूम टेंपरेचर रे ए रिएक्शन ना करा एनो एनो गैस प्लस हाफ ऑफ टू गैस दैट एंड रूम टेंपरेचर दैट गिव्स एनो टू गैस सीओ गैस प्लस हाफ ऑफ टू गैस एट रूम टेंपरेचर दैट गिव्स CO2 गैस एना ला लुक एट
reaction between nitric oxide and oxygen is faster than the reaction between carbon monoxide and oxygen under the similar conditions of temperature. दुजे एको रूम टेंपरेचर रिएक्ट करला हाफ ओ2 से दुजे एको रिएक्ट करला किंतु आ एटा फास्ट रिएक्ट करबो एटा कोन स्लो रिएक्ट दिस इज फास्ट दिस इज स्लो बिकॉज़ ड्यू टू हिज नेचर दुई जन को समान खाद्य दिया गला दौड़िया पाई कुआ किंतु दुई जन तो समान दौड़ी माने के फास्ट हो के सेकंड हो दिस इज तार दौड़िया एबिलिटी अधिका छ आ रिएक्शन दुई जन एबिलिटी यदि तार नि दुटा स्टूडेंट को जने दौड़ी का अधिकार एबिलिटी होसे एटु रिएक्शन विद नाइट्रोजन ऑक्सीजन आर रिएक्शन कैपेसिटी का अधिकार छ सो रिएक्शन बिटवीन नाइट्रिक ऑक्साइड एंड ऑक्सीजन रिएक्शन बिटवीन नाइट्रिक ऑक्साइड एंड ऑक्सीजन इज फास्टर देन द रिएक्शन बिटवीन कार्बन मोनोऑक्साइड एंड ऑक्सीजन अंडर द सिमिलर कंडीशंस ऑफ टेंपरेचर एंड प्रेशर सो वही कर कंक्लूड लिखाने लग करियो रिएक्शन between nitric oxide and reaction between nitric oxide and oxygen is faster reaction between nitric oxide and oxygen is faster than the reaction between carbon monoxide and oxygen under the similar under the similar conditions of temperature dekho kon bole reaction between nitric oxide and oxygen is faster than the reaction between carbon monoxide and oxygen under the similar conditions of हमें नाइट्रिक ऑक्साइड को रिएक्शन करबा ऑक्सीजन सहित कार्बन ऑक्साइड को रिएक्शन करबा ऑक्सीजन सहित एटा भी रूम टेंपरेचर है एटा भी रूम टेंपरेचर आ तो भाई सर रूम टेंपरेचर नहीं उठे टेंपरेचर दिबो प्रेशर भी उठे दिबो जो रूम रे तमे धरा यूनिट रहिस ए रूम रे एठी जा सेकंड ऑफ से रूम टेंपरेचर समान तलो नाइट्रिक ऑक्साइड एंड ऑक्सीजन रिएक्ट करे एटा फास्ट रिएक्ट होबो एटा किंतु स्लो रिएक्ट बिकॉज़ इट इज This rate of reaction here depends upon the nature of the reactant. Here, the rate of reaction depends upon the nature of the reactant, that is NO. Here, the rate of reaction depends upon the nature of reactant, that is NO. Clear? Rate of reaction depends upon the nature of reactant, that is NO. Clear? So, in a fast factor, it is rate of reaction. The carbon depends on nature of NO. सो फास्ट फैक्टर को फैक्टर एक रिएक्शन में अफेक्ट करती नेचर ऑफ रिएक्ट काई भी द नाइट्रिक ऑक्साइड का फास्ट रिएक्ट करती कार्बन मोनोऑक्साइड का स्लो रिएक्ट करती क्लियर नाइट्रिक ऑक्साइड का फास्ट रिएक्ट करती कार्बन मोनोऑक्साइड का स्लो रिएक्ट करती क्लियर सो रिएक्शन बिटवीन नाइट्रिक ऑक्साइड एंड ऑक्सीजन इज फास्टर देन द रिएक्शन बिटवीन कार्बन मोनोऑक्साइड एंड ऑक्सीजन अंडर द सिमिलर कंडीशंस ऑफ टेंपरेचर एंड प्रेशर दिस इज नेचर ऑफ रिएक्टर Second, second factor, one on factor we will discuss. Oh, next class we will discuss up to some second factor. So first factor discuss कर देंगे next class onwards. I will discuss the six and in some factors affecting the rate of reaction. Next class we will discuss.